नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल प्राचीन रामबाण नुस्खों में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ खांसी खत्म करने का घरेलू उपचार, जिससे कि आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इससे पहले दोस्तों, अगर आप चाहते हैं आपके दोस्त और रिश्तेदार भी स्वस्थ रहें, तो आप इस वीडियो को जल्दी से जल्दी उनके साथ लाइक करें, शेयर करें और हमारी सदस्यता लेना ना भूलें, जिससे कि आपको रोज नए-नए वीडियो आप तक आते रहें और आप उनसे उनका फायदा उठा सकें। गले में खराश और कफ की वजह से चल रही खांसी कितना परेशान करती है, इसका अनुभव आपको भी होगा ही। आप तुरंत आराम चाहते हैं, जबकि डॉक्टर से आपका अपॉइंटमेंट शाम का है। ऐसे में आपको अजवाइन का सहारा लेना चाहिए। अजवाइन न सिर्फ खांसी दूर करती है, बल्कि यह जमे हुए बलगम को भी बाहर निकालकर आपकी श्वास नली को साफ करती है। यह शक्तिशाली एंटीसेप्टिक भी है। ज्यादा कफ होने की स्थिति में एक कप खौलते पानी में 1 या 2 चाय के चम्मच भर अजवाइन 10 मिनट तक उबालते रहें। इस प्रकार तैयार की हुई चाय को दिन में 3 बार पिएं, आपको बहुत आराम मिलेगा। अजवाइन साइनस की तकलीफ को भी दूर करने में सहायक होती है। अगर आपको साइनस की समस्या है, तो आपको अजवाइन जैसे गर्म और शुष्क वनस्पति भी जरूरत है। अजवाइन श्वास तंत्र से इन्फेक्शन का पारिवारिक इलाज है। तो है ही एक शक्तिशाली एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल वनस्पति भी है। अजवाइन की 1-2 चम्मच सूखी पत्तियां 1 कप गर्म पानी में 10 मिनट तक भिगोएं। इस प्रकार तैयार किया गया काढ़ा दिन में 3 बार पिएं, आपको बहुत लाभ मिलेगा। दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो का फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।